वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? ठीक हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं कमरान, आप देख रहे हैं कमरान ऑटो इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आप ताकि आपके पास नई नई हमारी वीडियो आती रहे। आज हमारे पास एक आई है गाड़ी, सुजुकी लेपन जापानीज़ गाड़ी है। तो इसमें मसला आ रहा है कि ये पी पर सल्फ नहीं लगाती, यानी कि पार्किंग में वो सल्फ नहीं लगाती, और न्यूट्रल पर हो तो फिर सल्फ लगाती है। पार्किंग पर भी लीवर को कभी ऊपर नीचे करो तो फिर आ जाता है, वरना नहीं आता। किसी किस टाइम वो भी सल्फ लगाती है, किसी किस टाइम नहीं लगाती। तो आए आप चेक करते हैं। कस्टमर ने कहता है कि ये न्यूट्रल पर लगाती है, पार्किंग पर नहीं लगाती। आपको दिखाते हैं कि इसकी चेक करते हैं हम कि इसकी वायरिंग में मसला है या क्या मसला है। तो आए आपको वीडियो के, क्योंकि इसमें चेक लाइट भी नहीं आ रही, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही गाड़ी में। तो आए आपको वीडियो की तरफ लेके चलते हैं। ये इसका शिफ्टर है, ये वाला सामने नज़र आ रहा है जो शिफ्टर है। तो शिफ्टर के प्रॉब्लम भी हो सकता है। इसका ग्रिप उतार के चेक करते हैं कि वायरिंग तो मसला तो नहीं है, क्योंकि इसके शिफ्टर से होकर जो वायरिंग है, जो अर्थ है वो नेगेटिव, वो निकल कर रिले में जाता है, तो आगे से सल्फ लगाती है गाड़ी। तो अब हम चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, शिफ्टर में प्रॉब्लम है या कि वायरिंग में। हम ग्रिप उतारा है, ग्रिप बिल्कुल साफ है, क्लियर है। तो इसकी वायरिंग भी पीछे से ठीक है। ये मसला शिफ्टर का है। अभी हमने शिफ्टर खोलेंगे। ये शिफ्टर गलत है, ये शिफ्टर है लेपन, सुजुकी लेपन का। अभी हमने चेंज करना है, ये नया लगाएंगे।